अस्सलाम वालेकुम भाई लोग। तो कैसे सभी लोग, उम्मीद करता हूँ सब लोग खैर खैरियत से होंगे। तो गाइस आज हम लोग खेलने जा रहे हैं कार पार्किंग मल्टीप्लेयर। तो भाई साहब आ चुके हैं हम लोग गेम में और देख सकते हो भाई अभी फ़िलहाल मेरे पास 46,651 रुपीज़ हैं। मानता हूँ यार काफ़ी कम रुपीज़ हैं, लेकिन यार कुछ गाड़ियाँ शाड़ियाँ ले ली थी जिसकी वजह से पैसों की कमी आ गई। ठीक है, तो मेरे पास तो काफ़ी सही थे, मतलब पैसे थे, मतलब फिर मैंने क्या नाम लेते हैं ना, ये अभी मैं गया था वहाँ पे गेम में तो मुझे ये कार मिल गई वहाँ पे। तो ये फिर मैंने वहाँ से परचेज़ की, तो अब मेरे पास पैसे फिर कम रह गए। चेक करो भाई साहब कैसी लग रही है भाई गाड़ी, चेक करो भाई साहब। फुल ओपी वाली ये गाड़ी एक मैंने परचेज़ की। उसके बाद सिविक चेक करना आप मेरी, चेक करो सिविक, चेक करो भाई साहब ये सिविक। फिर अब ये फोर्ड का रैप्टर है मेरे पास, चेक करो भाई साहब फोर्ड का रैप्टर, चेक करो भाई ये अपना फोर्ड का रैप्टर। उसके बाद ये आ गई भाई अपनी मकलैरन, सबसे महंगी गाड़ी है भाई मकलैरन। फ़िलहाल इस टाइम पे ना मेरे पास सबसे महंगी गाड़ी मकलैरन ही है, चेक करो भाई साहब। तो इसलिए पैसों की यार कमी वमी हो गई थी, तो वो सब साइड पे करते हैं बात। और चलो सबसे पहले अपनी ये गाड़ी को लेके चलते हैं थोड़ा बहुत यार। अब आहिस्ते आहिस्ते चलेंगे ना, छोटे से बड़ी की तरफ जाएंगे। अब फर्स्ट ऑफ ऑल चलते हैं यहाँ से, स्टार्ट करते हैं। ऑनलाइन में भी ये मतलब इसके मैं वे दिखा देता हूँ, ये वे है ठीक है। ऑनलाइन वाला हम चूज़ करेंगे ठीक है। इधर हम हाईवे पे डेजर्ट एरिया रेसिंग ट्रैक पे जा सकते हैं, लेकिन हमने सिटी में जाना है। सिटी में हम लोगों के देखते हैं एक्सपेक्टेशन कैसे होते हैं। फटाफट से भाई ये लोडिंग हो जाएगी, फटाफट से चलते हैं। कितना टाइम ले रही है यार लोडिंग में। आवाज़ थोड़ी सी मन का यार कर दूँ आपके लिए थोड़ी, मतलब साइलेंट वायलेंट भी चला रही गाड़ी लो कर दो। तकरीबन यार 2 लाख की पड़ेगी मुझे, पता है यार कि महंगी की कुछ लोग ये भी क्वेश्चन होगा कि यार भाई आपने मतलब बिल्कुल गेम स्टार्ट से नीचे ली, तो यार कुछ खास है नहीं था ठीक है। स्टार्ट में ये था तो इतना कुछ मज़ा नहीं था उसमें। अभी ये थोड़ी बहुत गाड़ियाँ ये सब है, तो इसमें थोड़ा चलो मज़ा तो आ रहा है गाड़ी खरीदने में, थोड़ा बहुत मज़ा आ रहा है। लेकिन इसमें यार देखो मज़ा नहीं ना आएगा जब फिर सेकंड हाथ वाली गाड़ियाँ नहीं आएगी। चेक करो बस, अब यहाँ पे ड्रिफ्ट
क्योंकि अगर मतलब मैं ये दिखाने बैठ गया ना तो फिर बहुत ज़्यादा ही टाइम हो जाएगा ना, बहुत ज़्यादा ही टाइम लग जाएगा। आपको सारी गाड़ियों को लेके जरा घुमाते हैं अभी। हाँ सिविक लेके जा रहा हूँ मैं, सिविक चलाता हूँ भाई, सिविक। ओ भाई फुल लाइटें लगवाई हुई हैं पुलिस वाली, फुल ऐसा। गेम काफ़ी मज़ा ही है यार, मतलब जब से मैंने डाउनलोड किया भाई फ्री फायर यार, मैं काफ़ी टाइम हो गया मैं नहीं खेल रहा, इसी वजह से नहीं खेल रहा यार। बहुत मज़े की गेम है यार, इसमें काफ़ी मज़ा सा आ रहा है, इंजॉय सा हो रहा है। ठीक है, इसमें यह है कि यार डाले शाले भी हम ले सकते हैं। ठीक है, इसमें ये बात नहीं है कि हम डाले ही नहीं ले सकते, मतलब पाकिस्तानी गाड़ियाँ हैं। ठीक है, मतलब फोर्ड, मतलब हर कंट्री के जापानी भी हैं, उसके बाद अमेरिकन है, जैसे लैंड क्रूजर हो गया, ये चला डाला शाला हो गया ना, ये हम ले सकते हैं। लेकिन यार उसका ये है कि वो थोड़ा सा महंगा आएगा। लेकिन ये है कि एक एक दफ़ा सुपरा देखी तो बस क्या साउंड अभी, एक दफ़ा सुपरा देखी तो आ जाएगा भाई इस गाड़ी में। अबे भाई इधर क्या कर रहा है साले, बिल्कुल भी मैं एक बार मजाक सा कर रहा था, मैंने देखा मुझ लगा के रिक्शा ही दे देता दुनिया का भाई, मजाक सा करो भाई। ये तो काफी मरने की तो आवाज
चलाती नहीं है यार, मैंने तो चलाई नहीं थी ये। वैसे ही मैंने पार्क कर दी थी पार्किंग में, पार्क की हुई थी, मैं चलाता ही नहीं था। मुझे नहीं पता था भाई ये इतनी तेज बाइक चला रही है। ये देखो भाई यार मजा आएगा सिविक में, तो मजा नहीं है यार बाइक का। कैसे फिर ब्रेक लगा लो, कैसे भी लगा लो, सिविक में रहेगा तो फिर मजा देगा। सिविक मजे की गाड़ी है भाई, स्कूटर में मजा आता है सिविक में। ये देखो भाई, कौन कर रहा था मैं स्पीड में भाई, सीधा सीधा। यार मैं ज़्यादा भी नहीं ना स्पीड दे रहा, मैंने कहा मैं क्रैश ही ना कर दूँ। छोड़ मेरे को, सीधा बढ़ गई। सिविक में मत करो भाई। क्रैश क्रैश। मसला ही नहीं है कुछ। अच्छा मैं अगर गाइस चाहूँ ना, मैं अभी चाहूँ, मैं ये सिविक 3 लाख की हासिल नहीं कर सकता 1.5 लाख में। मेरा ये तो 260 पड़ेगा, मेरे तकरीबन ये 260 मेरा गाइस मतलब ऐसे करके जाने वाली है कि वो सुपरा 1,70,000 बढ़ गई, उसके बाद फिर एक्सचेंज कर लिए चैन, इसमें एक्सचेंज कर लिए चैन, फिर एक्सचेंज करने के चैनल में तेल ले लिए वो सिविक ये वीगन ले ली। उसके बाद फिर जिसके पास ये चीज़ थी ना, ये डी टू भाई, ये तो फिर मेरे पीछे पड़ गया। वही है। अच्छा यार मेरे को एक बात कमेंट सेक्शन में बता, यार कमेंट सेक्शन में बताना, चल ऐसे ही बता दूँ यार, ये ऐसे इसको हो गया। अच्छा यार मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि यार मुझे मतलब V8 या डाला शाला ले लेना चाहिए कि नहीं, बताना यार। मतलब यार एक मतलब मुझे बस मकलैरन बेचनी है भाई, कैश तो देखो, चेक करो भाई। अब नंबर आता है फोर्ड के रैप्टर का, ये भी नहीं मैंने चलाया था भाई। भाई साहब रैप्टर, ये मकलैरन एक बिकनी है। मैं कहता हूँ V8 आ जाएंगे आराम से, या डाला शाला आ जाएंगे, लेकिन डाला अपने पास पहले ही है। V8 अगर आप लोग कहोगे तो भाई हम ले लेंगे, अगर कहोगे नहीं तो नहीं लेंगे हम, ठीक है। बाकी यार मुझे बता, मैं आपको यार चलो दिखाता हूँ सबसे पहले कार। ये देखो, ये तो मेरे पास है ना जो, बाकी ऑल कार, ये देखो, ये देखो मैं ज़रा तेज़ी तेज़ी से दिखा रहा हूँ, ठीक है आपको। ये देखो जी वैगन लिफ्ट, ठीक है। उसके बाद थोड़ा और स्क्रॉल करते हैं, ये देखो रेंज रोवर भी है। ये V8 की मैं बात कर रहा हूँ, ये इसकी मैं बात कर रहा हूँ, अगर कोई ले लेंगे, नहीं कहोगे तो नहीं लेंगे। उसके बाद आगे रीवो भी आना, रीवो डाले भी होंगे एक। ये देखो, ये पता नहीं कौन सा ट्रक है, इसका मुझे पता पता है, ये हमारा रीवो है, ये वाला देख लेना, बता देना अगर तो कहोगे तो ले लेंगे। लेकिन हमारी जो क्या नाम लेते हैं वो है यार मकलैरन, वो तो यहाँ पे आ रही है भाई, दोनों से महंगी है भाई, इन दोनों से महंगी है, मतलब ये बेची सही पैसे में मैंने। तो ये फॉर्मूला रेसिंग की कार है भाई, औकात से बही रही है, ठीक है। फटाफट से यार पकड़ते हैं, अपना से नाम लेते हैं ये फोर्ड का रैप्टर।
निकलते हैं फटाफट। यार आप लोग भी ट्राई करो यार, गेम बहुत अच्छी है यार, मज़े की गेम है यार, काफ़ी इंजॉय हो जाता है। अभी यार क्या नाम लेते हैं, मैंने काफ़ी मतलब जो कार्स थी ना मैंने अभी सेल भी की है, मेरे पास काफ़ी खड़ी हुई थी तो मैंने सेल वेल की थी, ठीक है, सेल वेल की। और फिर क्या नाम लेते हैं, मेरे पास वो ये आ गई, क्या नाम लेते हैं वो गाड़ी, मुझे उसका नाम नहीं पता यार, जो फर्स्ट पे हमने चलाई थी वो आ गई, फिर मैंने वो परचेज़ कर ली, तो फिर मेरे पास अभी 40,000 ही रह गया। तो कोई बात नहीं गाइस, इसमें क्या है, दोबारा मर्जी जब मर्जी कर लो पैसे अपने। मैं अगर अपनी सारी गाड़ियाँ बेचूँ ना, मेरे पास पता नहीं कितना ही पैसा होगा। चलो देख सकते हैं सारी ओए, इसको काटना है। ये जियो रैप्टर, भाई रैप्टर ने बता दिया कि भाई मैं फोर्ड कंपनी का हूँ, रैप्टर ने बता दिया कि भाई मैं रैप्टर ही हूँ। अरे गेम थोड़ी करनी है यार, वो हो गया स्क्रीन शॉट हो रहा है ना, आहिस्ता आहिस्ता ये ब्रेक वेक हो रहा है, तो क्या करें। भाई ये भी क्रैकलिंग करता है भाई, अगर अच्छे से आप लोग सुनो तो भाई साहब ये भी क्रैकलिंग देता है, अच्छा भी क्रैकलिंग करता है ये। अच्छा यार मैंने ना कल की वीडियो में यार हिंट भी दे दिया था यार, हिंट भी आप लोगों को दे दिया था कि भाई साहब मैं चला जाऊंगा ना बैठ के, मैंने एक हिंट भी दे दिया था, वो क्या नाम लेते हैं, उसमें ये था, मैंने बता भी दिया था कि मैं जाऊंगा चलाने साइड, हिंट मैंने दे दिया था अगर आपने वीडियो देखी हो तो। देखो ना क्या हो रहा है, एक मिनट में मैं कर रहा हूँ क्रैश, इसकी ज़रा डेफिनेट देखते हैं। ओह बच गया, कोई नहीं, डेंट आ गया, चलो कोई नहीं, डेंट आते रहता है, कोई मसला नहीं। यार इसमें तो इंजन ही नहीं है, इंजन ही नहीं है इसका, पता नहीं इसमें रैप्टर पेट्रोल वाला रैप्टर क्या रखा हुआ है। हाँ, इंजन स्टार्ट कर रहा है, रुक जा रुक जा रुक जा, ये पूरा पैसा खत्म खर्च हो गया भाई, सोच रहा हूँ मैं भाई, निकल गया, नहीं भाई, नहीं नहीं भाई, सीधा काम मत करो, तुम्हारा सीधा काम है कि तुम्हारा रैप्टर करो ना, मैंने रैप्टर करो, ऐसे होता है कि मैं रैप्टर अभी कर रहा हूँ, मेरा लेंगे ट्राई करो, भाई साहब ये आ गया मेरे, इसी में मरता हूँ मैं, एक बुलेट की एक मेरी वो है, ठीक है, ये देख सकते हो मेरी, ठीक है, और मेरे को एनिमी मिल जा रहा है कहाँ से यार, ये बस गेम को कि तुम्हें रैप्टर करना है, देख सकते हो, अरे मेरे छोटे ना मैं इधर प्लेयर बन रहा हूँ मैं, रैप्टर लेकर भाई रैप्टर लेकर रैप्टर लेकर आ रहा हूँ मैं, बधाई आ रहा हूँ, रैप्टर लेकर आ रहा हूँ मैं, गाड़ी में बजने नहीं चाहिए, पीछे, अरे बजने नहीं आ रहे, बचने नहीं आ रहे, मैं निकल जा रहा हूँ, ऐसी गाड़ी है कौन बनाता है, ये देखो चेक करो, ओह ये भी भाई ऑफ रोडिंग भी मैं बहुत अच्छी करता हूँ, लेकिन अभी मैं करवाने नहीं वाला भाई, भाई साहब देखो, अगर भाई सब कुछ एक आज की वीडियो में निकाल लिया तो बाकी की वीडियोस में मैं क्या करूँगा गाइस, तो कुछ एडवेंचर बाद के लिए भी रहने देते हैं। वो हो गाड़ी के ऊपर भी एडवेंचर है भाई, क्या है भाई, रैप्टर, रैप्टर की पावर चेक की गाइस, ये है रैप्टर की पावर, गुड आ गया,
बैठ चलते हैं। अब आपको मैक्लेरन दिखाते हैं और भाई एंड करते हैं वीडियो, ठीक है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लंबी हो गई है अभी, ठीक है। चलो जी फटाफट बैक चलो जी, चलो पहुँचते हैं अपन। अभी हमें अपनी मैक्लेरन निकालनी है भाई साहब, फटाफट से चलते हैं। ना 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 रिपेयर कोई नहीं करवानी है, इस तरह ही रहते हैं, कुछ भी नहीं करवाना। चेंजेस अगर करने होंगे इस बार में करते रहेंगे, सही नहीं। चलते हैं भाई साहब, चलो जल्दी करो यार, लोडिंग नहीं आ रहा इसलिए लगाती, क्योंकि नेट का लिए ना ऑनलाइन। इसमें ये बातचीत आप कर सकते हो, किसी की गाड़ी में बैठ सकते हो, किसी के साथ किसी को बुला सकते हो, मतलब फुल मतलब मज़े की गेम है। सबसे पहले लेते हैं
तो यार ऐसा वाला ये जितनी भी स्पीड होगी आपने देखी है नहीं तो यार धीमे गाड़ी क्रैश कर ही रही है कोई नहीं जाने फिर देखना स्पीड पे आप लोग नजर रखो भाई मेरे से भी नजर रखेंगे ये भाई ये बाद में नजर रखेंगे ये आपने नजर रखनी थी ठीक है बाकी चलो अब बैठ चलते हैं फटाफट से यार तो ये सही हो गया चिल विल वाला सीन फुल ओके हो गया तो यार भाई साहब ये थी आज की गेमिंग वीडियो ये मैंने इसमें आपको अपनी सारी की सारी गाड़ियाँ दिखाई ठीक है ये पुरानी सी गाड़ी है इसका यार आपको क्या दिखाऊंगा अभी चलो दिखाई देता हूँ इस कबाड़ा का क्या दिखाऊँ तो यार ये थे कुछ खास जिनका मैंने आपको दिखाया स्पीड वगैरह ड्रिफ्टिंग स्लिपिंग तो गाइस ये वाली वीडियो ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा लंबी हो चुकी है बाकी किसी वीडियो में और वीडियो में आपको चैनल में रिक्वेस्ट में दिखाऊंगा तो यार आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ पूरी वीडियो फुल वॉच करना गाइस अब तक लिए इतना वीडियो था दो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना गाइस मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ गाइस।